न्यूज ट्वेंटी फोर वेद जनमनाचा फुटबॉल यहां के युवाओं में बहुत पॉपुलर है और आपको अगर फुटबॉल की भाषा में मैं बताऊं तो कल दूसरे स्तर का मतदान पूरा होने के बाद बीजेपी पक्का हो गया है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक, एक, एक बार अच्छा चार्था चार्था मैं था था एक बार नारा बनवाना चाहता हूँ आप के की धरती बना बोलेंगे अभी मैं बोल रहा था फिर एक बार अब मैं नहीं बोलूंगा का आशीर्वाद प्राप्त है आने वाले समय में अच्छी सड़कों और सुविधाओं के कारण लाखों भक्त अंबाबाई के दर्शन करने आएंगे यहां उद्योग व्यापार और पर्यटन से जुड़े अवसर पैदा हुए आप मुझे बताइए मोटा कमीशन न मिलने तक फाइलों को तो दबाकर बैठने वाले लोग या तो मैं से आप कोलापुर का महाराष्ट्र का भाग्य बदलने को उम्मीद कर सकते हैं क्या लोग महाराष्ट्र को तो आगे लेकर जा, जा सकते हैं क्या साथियों सात मई को महाराष्ट्र और देश का भविष्य तय करने के लिए एक बड़ा अवसर आ रहा है मेरा आप सबसे अनुरोध है कि कोलापुर से एनडीए की उम्मीदवार भाई संजय मांडी जी और हाथ मिलाने से दैनशी पांडे जी इनके पक्ष में भारी संख्या में मतदान करके मोदी के हाथ मजबूत किसी आप इनको जो वोट देने वाले हैं ना वो वोट सीधा सीधा मोदी को जाने वाला है लेकिन गर्मी बहुत है कहीं कहीं शादियां भी है फिर भी मतदान ज्यादा होगा ना मेरा पर्सनल काम है करेंगे जरा हाथ मेरा कोल्हापुर आए थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम पहुँचा घर में प्रणाम पहुंचा देंगे आप जब हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुंचा तो देंगे ना तो हर घर के लोग मुझे आशीर्वाद देंगे और हर परिवार से तो मुझे आशीर्वाद मिलेगा तो मेरी ऊर्जा में बिना बढ़ जाएगी और वो ऊर्जा आपके लिए काम लगा क्योंकि आपका सपना यही मेरा संकल्प है। दिया है और जो लोग सनातन के विनाश की बात करते हैं उन्हें इंडिया अगाड़ी के लोग महाराष्ट्र बुलाकर उनका सम्मान करते हैं यह दृश्य देख करके मुझे तो सोचता हूं बाला साहब के ऊपर कितनी बीती होगी बाला साहब ठाकरे पर कितनी चोट होगी? लो कैसे लोग तो हैं ये इतना ही नहीं एनडी अगाड़ी वोट बैंक की राजनीति में इतना गिर गया है कि शिवाजी महाराज की धरती पर ये औरंगजेब को मानने वालों से जाकर के मिल गए सभी जनों में इन लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। आज बाबा साहब ठाकरे होते तो इनकी हरकतें बहुत दुखी करती और आज भी उनकी आत्मा जहां भी होगी सबसे ज्यादा दुखी उनके इन कारनामों से होती है हो। साथियों तुष्टिकरण और वोट बैंक की राजनीति करने वालों की नजर अब लोगों की कमाई और दलित पिछड़ों के आरक्षण पर पहुंच गई है कांग्रेस के शहजादे उन्होंने घोषणा की है कि वो आपकी संपत्ति की महिलाओं के गहने और सोने चांदी की जांच करवाएंगे आपकी कमाई को कांग्रेस उन लोगों में बांटेगी जिनका ये देश पर पहला हक है ऐसा बताते हैं तुष्टिकरण के लिए कांग्रेस किसी भी हद तक गिर सकती है साथियों कांग्रेस ने एक और ऐसी घोषणा की है जो नाम के हंगात का मतदाता को जानना जरूरी है कांग्रेस ने ऐलान किया है कि आप जीवन भर जो कमाएंगे अपनाए बच्चों के लिए जो कुछ भी जोड़ते रहेंगे वो पूरा का पूरा आपके संतानों को नहीं मिलेगा आज आपके पास गाड़ी है बेटे को दे सकते हैं घर है दे सकते हैं खेत है दे सकते हैं ये कांग्रेस के शहाजादे फॉर्मूला लाए हैं आपके न रहने के बाद आपकी पैतृक कमाई में से आधा हिस्सा कांग्रेस टैक्स लगाकर वसूल करना चाहती है क्या आप अपनी मेहनत करके जो कमाई की है पाई, पाई पाई बचाई है बच्चों के लिए क्या उससे हम लूटने देंगे क्या ये कांग्रेस की सरकार जो सपने देखती है उसको पूरा होने देंगे क्या महाराष्ट्र बाबा साहब आंबेडकर छत्रपति साहू जी महाराज ज्योतिभा फुले की धरती है महाराष्ट्र की यह धरती सामाजिक न्याय का प्रतीक है लेकिन कांग्रेस और इंडिया आघाड़ी ने सामाजिक न्याय की हत्या करने के भी ठान ली है हमेशा बाबा साहब का अपमान करने वाले कांग्रेस दल दलित पिछड़ों के आरक्षण पर डाका लाने की तैयारी कांग्रेस महाराष्ट्र समेत अपने देश में आरक्षण का अपना का मॉडल लागू करना चाहती और ये कर्नाटक का मॉडल क्या है इस देश के दलितों ने आदिवासियों ने पिछड़ों ने एस सी एस टी ओबीसी सबने समझने जैसा कि बड़ा भयंकर है मॉडल कर्नाटका में कांग्रेस सरकार ने ओबीसी कोटे में जो सत्ताईस परसेंट आरक्षण है वो मुसलमानों को देने के लिए उन्होंने क्या किया रातों रात एक कागज पे थप्पा मार करके सभी मुसलमानों को ओबीसी तो बना दिया रातों रात उसके हथार बोले और जो ओबीसी को मिलता था वो पूरा का पूरा उन्होंने लूट लिया भाइयों अब ये फॉर्मूला ये पूरे देश में लागू करना चाहते हैं आप करने देंगे क्या करने देंगे क्या 2012 में इंडी गठबंधन की सरकार ने ये कोशिश की थी तबियत सफल नहीं हो पाए थे इसलिए कांग्रेस संविधान बदलकर दलित पिछड़ों का आरक्षण धर्म के नाम पर बांटना चाहती ओबीसी के आरक्षण पर यह डाका क्या कभी कोई बर्दाश्त कर सकता है क्या आप बर्दाश्त कर सकते हैं क्या आप स्वीकार कर सकते हैं क्या जिन लोगों ने कर्नाटका में पिछड़ों का आरक्षण छीना है उन्हें देश में एक भी सफलता नहीं मिलनी चाहिए अवसर नहीं मिलना वेद न्यूज 24 या चैनल लाइक सब्सक्राइब और शेयर करा विसरू ना